तो हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू अनदर सेशन ऑफ टॉपिक वाइज एमसीक्यूज ऑफ इंडियन पॉलिटी। सो अभी तक के सेशंस में हमने बहुत सारे टॉपिक वाइज एमसीक्यूज कंप्लीट कर ले हैं, लाइक वी आर डन विद मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वी आर डन विद प्रियम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वी आर डन विद फंडामेंटल राइट्स, वी आर डन विद डीपीएसपी। सो इन द लास्ट सेशन वी हैव डिस्कस्ड टॉपिक वाइज एमसीक्यूज फ्रॉम फंडामेंटल राइट्स एंड डीपीएसपी, एंड इन टुडे सेशन गाइज आई विल ब्रिंग टू यू some most important MCQs from this chapter, which is known as Amendment of the Constitution. So as you all know, Parliament has the power to amend the Constitution under Article number 368, and we will discuss MCQs regarding this power of the Parliament. All right. So let's begin with very first question. But before we begin, if you are coming here for the first time, do subscribe to the channel and press this bell icon. And to get the PDF of this session, you can join this Telegram group. The PDF will be provided of this session after the session is completed, right? So let's talk about the very first question, which says, in which part of the Constitution of India amendment power of the Parliament is enshrined? So we will start with easy question and then we will increase the level of the question. And zyada question nahi hai, bahut kam questions hai. Amendment power mein se jitne questions ban sakte hain, wo yahan pe cover ho jayenge. So in which part of the Constitution of India amendment power of the Parliament is enshrined? So remember, amendment power of the Constitution is given under Article number 368, and there is only one article. There is only one article, that is Article number 368 in Part 20 of the Constitution. जो हमारा Part 20 है, उसमें केवल एक article है, and that is Article number 368. And that's why the correct answer to this question, guys, will be what? Part 20. एक बार UPSC में भी इस तरीके का question आ चुका है, statement में given था that there is only one part in the Part 20. There is only one article in Part 20. Okay, so that statement was absolutely correct, because it is correct that there is only one article in Part number 22, and that article, guys, is Article number 368. Questions ke alawa jo main aapko explain kar raha hu cheeze, please usko bhi apne dimag mein rakhe, and if you can make the notes out of it, you can do that. Now moving ahead to question number 2, which of the following provisions of the Constitution of India cannot be amended by simple majority in Parliament? See, the provisions of the Constitution can be amended by three types of majority. Okay, number one is the simple majority. Okay, number one is the simple majority. Number two is the special majority. And of course, this majority I'm talking about in Parliament, because state legislatures do not have the power to amend the Constitution. And number three, special majority in Parliament. Special majority in Parliament plus ratification of more than half states. Ratification of more than half states, या कम से कम half states होने चाहिए with simple majority. So there are three types of majority. Now simple majority, the provisions which are amended by simple majority do not come under the ambit of Article number 368. This is very important to remember, guys. जो constitution के provision simple majority से amend हो सकते हैं, वो Article number 368 का part नहीं है. Then we have special majority under Article number 368, and then we have special majority plus ratification of more than half states with simple majority. Ratification of more than half states का मतलब ये है कि उन states में वो वाला जो bill है, amendment bill, वो pass होना चाहिए. And their simple majority is required. और ये वाली जो majority, guys, ये वहाँ पे use होती है जहाँ पे constitution के किसी भी federal provision के अंदर amendment करना है, like election of president हो गया, ठीक है, supreme court और high court हो गए. इस तरीके के किसी provision में अगर amendment करना चाहती है government, then special majority in parliament plus ratification of half states with simple majority is required. So these are the three types of majority by which provisions of the constitution can be amended. So here the question is regarding simple majority, and it is saying that which of the following provisions cannot be amended by simple majority. So there are certain provisions which can be amended by simple, there are certain provisions which can be amended by special majority, and there are certain amendment in category 3, certain provisions in category 3. So establishment of admission of a new state, there is no need to amend the constitution under Article number 368 with simple majority. और ये सारी चीजें, गाइस, मैं बता चुका हूं. इफ यू वांट टू स्टडी इंडियन पॉलिटी इन डिटेल, यू कैन फॉलो यूपीएससी पीडिया बाय अनुज जिंदल. यूपीएससी पीडिया
यूपीएससी पीडिया बाय अनुज जिंदल, वहां पे इंडियन पॉलिटी के बहुत ही डिटेल सेशन चल रहे हैं विद द लेवल ऑफ यूपीएससी सीएससी। यूपीएससी सीएससी का लेवल का इंडियन पॉलिटी मैं वहां पे करा रहा हूँ, एंड अभी ज्यादा आगे नहीं पहुंचे हैं। तो इफ यू गाइज वॉन्ट टू स्टडी द इंडियन पॉलिटी इन वेरी मच डिटेल, देन यू कैन फॉलो दिस चैनल। मंडे एंड वेडनेसडे वहां पर शाम को 6 बजे क्लास होती है। एबॉलिशन और क्रिएशन ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल इन स्टेट्स, सो ये भी सिंपल मेजोरिटी से अमेंड किया जा सकता है, सो ये भी आंसर नहीं है। सेकंड, फिफ्थ एंड सिक्स्थ शेड्यूल सिंपल मेजोरिटी, कोरम इन पार्लियामेंट सिंपल मेजोरिटी, डीपीएसपी गाइस कैन नॉट बी अमेंडेड बाय द सिंपल मेजोरिटी, लाइक डीपीएसपी हो गया, फंडामेंटल राइट्स हो गया, दीज देर आर सर्टेन प्रोविजन विच कैनॉट बी अमेंडेड बाय सिंपल मेजोरिटी। सो द हेयर द करेक्ट आंसर विल बी व्हाट, ऑप्शन ई, डीपीएसपी। मूविंग अहेड टू क्वेश्चन नंबर 3, विच ऑफ द फॉलोइंग टाइप्स ऑफ मेजोरिटी इज रिक्वायर्ड If provisions related to election of president and its manner has to be amended. See, एक लिस्ट दे रखी है लक्ष्मीकांत में तीनों मेजोरिटी के नीचे कि कौन कौन से provisions हम सिंपल मेजोरिटी से कर सकते हैं, किसके लिए स्पेशल चाहिए और किसके लिए स्पेशल प्लस रेटिफिकेशन ऑफ हाफ स्टेट चाहिए। तो वो लिस्ट रटना मत, बैठ के उसको एक दो बार अगर रीड कर लोगे तो आपके दिमाग में आ जाएगा, आपको समझ में आ जाएंगी चीजें। तो इलेक्शन ऑफ प्रेजिडेंट एंड इट्स मैनर को अगर हमें अमेंड करना है तो then the parliament requires special majority along with the ratification of more than half states by a simple majority. So jo teesra category wala amendment hai under article number 368 wo karna padega. So option A will be the correct answer here. All right, moving ahead to question number 4. Now this is quite a difficult question. With respect to procedure of amendment of the constitution, identify the correct statement. प्रोसीजर ऑफ द अमेंडमेंट के लिए आपको करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है। सो लेट्स रीड आउट द स्टेटमेंट देन। अमेंडमेंट बिल कैन बी इंट्रोड्यूस इन आइदर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट। यस, दिस इज एब्सोल्युटली करेक्ट। अमेंडमेंट बिल जो है होगा फॉर अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन कैन बी इंट्रोड्यूस इन आइदर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट, एंड रिमेंबर इट कैन ऑल्सो बी इंट्रोड्यूस बाय एनी मिनिस्टर और अ प्राइवेट मेंबर। ठीक है, मतलब इट कैन बी इंट्रोड्यूस आइदर बाय अ मिनिस्टर और by a private member. ठीक है, तो पहला statement correct है। The bill requires the prior permission of president. Absolutely no. There is no need of taking permission from the president before presenting the bill into the parliament. Okay. And in case of disagreement between the two houses of parliament, there is a provision of holding a joint sitting of two houses to resolve the deadlock. No. अगर deadlock हो जाता है दोनों houses में, so there is no provision. कोई provision नहीं है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है। तो हम एक इस क्वेश्चन को थोड़ा सा हम चेंज कर देते हैं, लेट्स से इनकरेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है क्योंकि दो स्टेटमेंट इनकरेक्ट है और ऑप्शन में ही नहीं। तो ओनली 2 and 3 विल बी द करेक्ट आंसर इन दैट केस इफ द क्वेश्चन इज रिगार्डिंग आइडेंटिफाइंग द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। ठीक है, एंड आफ्टर द बिल इज पास्ड इन द पार्लियामेंट इट गोज टू द प्रेसिडेंट फॉर हिज और हर असेंट, एंड प्रेसिडेंट हैज टू गिव हिज और हर असेंट। उनको असेंट देना ही पड़ेगा, ना तो वो अपने एसेंट को रोक सकते हैं ना ही वापस भेज सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते, उनको एसेंट देने ही पड़ेगा। ठीक है, इन द केस ऑफ अमेंडमेंट बिल, सो ओनली 2 and 3 इज द करेक्ट आंसर इफ द क्वेश्चन इज आइडेंटिफाई द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। मूविंग अहेड टू क्वेश्चन नंबर 5, विच ऑफ द फॉलोइंग प्रोविजंस इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया रिक्वायर्स स्पेशल मेजोरिटी ऑफ द पार्लियामेंट अलॉन्ग विद द रेटिफिकेशन ऑफ मोर देन हाफ स्टेट्स बाय अ सिंपल मेजोरिटी फॉर देयर अमेंडमेंट। मतलब जो तीसरा वाला हमने टाइप पढ़ा था ऑफ द टाइप ऑफ मेजोरिटी में, इनमें से किसमें वो लगता है। ठीक है, रिक्वायर्स, सो रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टेट्स इन पार्लियामेंट, ऑफ कोर्स इट इज अ फेडरल प्रोविजन, इट विल रिक्वायर दिस टाइप ऑफ मेजोरिटी। इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट एंड इट्स मैनर अभी अभी पढ़ा था हमने, सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट, मैंने आपको एग्जांपल दे दिया है ऑलरेडी। ठीक है, कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट चलो अगर आपसे सुप्रीम कोर्ट दिमाग में ना आए, लेकिन हाई कोर्ट से तो आपके दिमाग में आ सकता है, हाई कोर्ट तो फेडरल एंड ऑफ कोर्स पूरा का पूरा जुडिशियरी फेडरल प्रोविजन का पार्ट है। Delimitation of constituencies, no. अगर delimitation of constituency करनी है, then it requires simple majority. And again, union territories में भी there is no need of ratification. It requires simple majority. So the correct answer must be guys 1, 2, and 3. Only 1, 2, and 3. Option C will be the correct answer. Now let's talk about some cases with respect to Article number 368. और ये वाला जो जब इससे रिलेटेड जितने भी केसेस हैं मैंने बहुत ज्यादा डिटेल्ड में एक्सप्लेन किए हुए हैं। आर्टिकल नंबर 13 और आर्टिकल नंबर 368 का एक कॉन्ट्रोवर्सी है रहा है, तो उसको मैंने बहुत डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। सो यू कैन गो एंड वॉच द वीडियो एट यूपीएससी पीडिया बाय अनुज जिंदल।
Which of the following cases, in which of the following cases, SC opined that, Supreme Court of course, opined that amendment done under article number 368 is not outside the ambit of the term laws mentioned in article number 13(3). अब देखो इसके पीछे बहुत लंबी स्टोरी है, so I cannot tell you that story, कि ये क्या स्टोरी थी और कैसे थी, अगर आप देखना चाहते हो तो आप वहां देख सकते हो। तो आर्टिकल नंबर 13(3) में जो मेंशन है टर्म लॉ, वैसे आर्टिकल नंबर 13 होता क्या है, आर्टिकल नंबर 13 ये कहता है कि कोई भी लॉ है अगर वो फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन करता है तो दैट लॉ विल बी वॉइड, वो लॉ जो है वो वॉइड माना जाएगा। कोई लॉ, कोई एक्ट, कोई ऑर्डिनेंस कुछ भी है अगर अगर वो फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन करता है तो वो लॉ, वो एक्ट, वो ऑर्डिनेंस नल एंड वॉइड माना जाएगा। लेकिन अब हुआ ये था कि लड़ाई इस बात की थी, मैं छोटा सा बता देता हूँ, लड़ाई इस बात की थी कि आर्टिकल नंबर 13 में कहीं पे भी ये मेंशन नहीं था कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 13, जो आर्टिकल नंबर 13 है उसका क्लॉज 3 है, आर्टिकल नंबर 13 के क्लॉज 3 में ये बता रखा है कि कौन कौन से लॉज हैं, कौन कौन से लॉज हैं, लॉज होंगे, एक्ट्स होंगे, ऑर्डिनेंस होंगे, रेगुलेशंस होंगे, रूल्स होंगे, बट उस लॉज जो ये वर्ड है लॉज, उसकी डेफिनेशन में कहीं पे भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट नहीं था। बस इसी बात का फायदा गवर्नमेंट उठा रही थी और फिर लड़ाइयां हुई थी बहुत सारी, ठीक है। सबसे पहला केस इस मैटर में लगा था शंकारी प्रसाद केस का, ठीक है, तो वो एक अच्छी खासी लंबी स्टोरी है। सो रिमेम्बर, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला था कि आर्टिकल नंबर 368 जो है, पहले हुआ था शंकारी प्रसाद के, शंकारी प्रसाद ने बोला था कि आर्टिकल नंबर 368 के अंडर जो मेजोरिटी अमेंडमेंट की पावर है दैट इज आउटसाइड द एम्बिट ऑफ द आर्टिकल नंबर 13(3) में जो लॉज वर्ड मेंशन है उससे बाहर है। लेकिन फिर आगे चल के गोलकनाथ वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई देखो ऐसा है कि जो लॉज वर्ड मेंशन है आर्टिकल नंबर 13(3) में उसके अंदर आर्टिकल नंबर 368 के अंडर जो आप अमेंडमेंट एक्ट कर रहे हो वो भी आता है, ठीक है। सो द करेक्ट आंसर शुड बी व्हाट, ऑप्शन डी, गोलकनाथ वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब। वन मोर क्वेश्चन विद रिस्पेक्ट टू द केसेस, रिमेंबर आर्टिकल नंबर 368 के अंदर जो अमेंडमेंट पावर है, ठीक है, अमेंडमेंट पावर है दैट इज अ लिमिटेड पावर, ठीक है, दैट इज अ लिमिटेड अमेंडिंग पावर, क्योंकि इट इज जस्ट एन अमेंडिंग पावर, इट इज नॉट द रीराइटिंग पावर, ठीक है, ये केवल एक अमेंडिंग पावर है ऑफ द पार्लियामेंट, ऐसा नहीं है कि वो कॉन्स्टिट्यूशन दोबारा लिख दे, उसका अधिकार केवल कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के पास था, ऑलराइट। और ऐसा किस केस में बोला गया, वही क्वेश्चन है, इन विच ऑफ द फॉलोइंग केसेस द सुप्रीम कोर्ट रूल्ड दैट अ लिमिटिंग अमेंडिंग पावर इटसेल्फ इज अ बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन यू ऑल नो केशवानंद भारती केस से आया था और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था दैट पार्लियामेंट कैन अमेंड द होल कॉन्स्टिट्यूशन बट दे कैन नॉट अमेंड द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो इसमें और बाद में उन्होंने बताया था कि हम धीरे धीरे टाइम टू टाइम बताते रहेंगे कि कौन सा पार्ट, कौन सा प्रोविजन बेसिक स्ट्रक्चर का है। तो ये वाला क्वेश्चन यही है कि कौन से केस में सुप्रीम कोर्ट ने बताया था दैट अमेंडमेंट पावर इज लिमिटेड एंड दिस लिमिटेड अमेंडमेंट पावर इज अ बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। तो दिस केस गाइज वॉज मिनर्वा मिल्स केस, मिनर्वा मिल्स केस वॉज द केस इन विच सुप्रीम कोर्ट अपाइंड दैट अ लिमिटेड अमेंडमेंट पावर इज ऑल्सो अ बेसिक स्ट्रक्चर, ओके। सो this was the last question guys, I hope all the questions are clear, if you have any doubts you can ask me in the comment section, thank you so much for watching, I'll see you in the next week with another session on topic wise MCQs with new topic from Indian polity, thank you so much, goodbye, take care and God bless.